आई लाइक योर लिपस्टिक स्टाइल। लिपस्टिक स्टाइल संभालो मुझको, क्यों लिखा है ये गाना, नजाकत तो मुझ में कुट कुट कर भरी है। हेलो एवरी वन, वेलकम बैक टू माई चैनल। इट्स मी समरीन एंड योर आई एम बैक विद अनदर इंटरेस्टिंग चिल पिल वीडियो। सो टुडे आई एम गोइंग टू रीड माई इंस्टाग्राम कॉमेंट सेक्शन एंड आई एम गोइंग टू रिस्पॉन्ड टू दोज कॉमेंट्स राइट इन फ्रंट ऑफ यू गाइज। सो वील बी रीडिंग इट टुगेदर इन शॉर्ट। इट्स गोइंग टू बी सुपर फन। सो चलो लेट्स स्टार्ट। सो आई रैंडमली पिक्ड फ्यू कॉमेंट्स एंड आई एम गोइंग टू रीड इट वन बाई वन। सो फर्स्ट वन सेज मुंबई मरीन ड्राइव। ओके, सो वो पिक्चर मरीन ड्राइव का था तो ही हैज जस्ट कमेंटेड दैट। बट व्हाई? आई ऑलरेडी नो द लोकेशन। आर यू टेलिंग मी द लोकेशन फॉर व्हाट? अगेन देयर इज वन मोर लाइक दिस। इट सेज स्नो वर्ल्ड। बट व्हाई आर यू गाइस टेलिंग मी द लोकेशन? मुझे ऑलरेडी पता है, आई हैव गॉन देयर सो आई नो द लोकेशन। व्हाई आर यू गाइस टेलिंग मी? आई डोंट नो। नेक्स्ट इज ओके, दिस इज वियर्ड। मुझे खुद नहीं समझा एक्चुअली में। इट सेज डोंट फेमस सो मच दैट पीपल्स नो यू। They says it's my friend, but unknown person says that it's a fake ID. Okay, so I understood it like ki itna zyada don't get famous ki known people would say they are your friend, but unknown people would say that it's a fake ID. But why would any unknown person say it's a fake ID if I am getting famous? I don't understand this logic, yaar. Kya ye? Kyu hai? Upar se username bhi hai broken hurt boy. Why? I understand your broken heart, but writing these kind of weird things. Then next is H dot. What is this? Phir hai, okay, kissing emoji. Then I am alone. Then nice DP. What's the connection between all these three? If you're alone, then you're telling me my DP is nice. Matlab, if you're not alone, then my DP is not nice. What rubbish. Aur pehli baat wo DP thi nahi. Instagram pe maine upload kiya to wo ek normal picture thi. Wo DP nahi thi. How can you say nice DP? It was a picture. Okay, it's okay. I understand. Next is nice. Cuteness is locked and loaded. Cuteness is locked in me. Where is it locked? Okay, next. Very nice and beautiful, brilliant superstar baby. Superstar baby kya hota hai? Brilliant. Theek hai, it's a compliment. Thank you. But then, superstar baby. Okay, thank you. I am superstar baby. But isse acha tum apne bacche ko bolo na aise kuch superstar baby. Aise randomly kisi aur ko comment kyun kar rahe ho? You should save these things for your special ones, not randomly to anybody. Next one says your page is amazing. Okay, so this is a bot account. Just ignore these kind of messages. Ye bot hote hai, fake IDs you can say. So ignore them. Next wala hai gulabi aankhe jo teri dekhi sharabi dil ho gaya sambhalo mujhko kyun likha hai ye gaana mujhe samajh nahi aata। उसने पूरा गाना कॉपी पेस्ट करके लिखा है और वो सबको ऐसे ही मैसेजेस ऐसे लोग कॉपी पेस्ट करके भेजते हैं ना। FB पे पहले बहुत आते थे, अब ये इंस्टाग्राम पे भी ये लोग ने चालू कर दिया है। और इतने सारे फ्लावर्स सेम। अरे अगर फ्लावर दे रहे हो तो रियल वाला दो ना, और ऊपर से सेम को कॉपी पेस्ट। बाप रे, इतने सारे इमोजीज क्यों? क्या है ये? ठीक है, वेरी वेरी नाइस पिक। दिस वॉज वियर्ड। नेक्स्ट इज व्हाट्सएप मी प्लीज़ फॉर फ्रेंडशिप। और उसने अपना मोबाइल नंबर भी लिखा है। एक तो उसकी रियल आईडी है, उसने अपना नाम यूज़र नेम लिखा है रियल जेड, और प्लस मोबाइल नंबर भी दे के रखा हुआ है। आई मीन क्यों तुम अपना मोबाइल नंबर ऐसे ओपनली क्यों दे रहे हो किसी को? और तुम्हें क्या लगता है ऐसे कॉमेंट करके पीपल वुड रिप्लाई इन व्हाट्सएप यू? मैं तो नहीं करूँगी, बट ऐसे रैंडमली कोई भी आपको टेक्स्ट कर सकता है। डोंट एवर गिव योर नंबर लाइक दिस। डोंट, इट्स नॉट सेफ। Next is, hi beautiful Simran. Okay, first of all, you're calling me beautiful and you're not pronouncing my name right also. It's not Simran, it's Samreen. S-A-M-R-I-N. Hamesha Simran kyun likhte ho? It's Samreen. Next is, even if I am in a bad mood, I have to smile and be nice to the fans. But uska username 1999. Theek hai, I'm not judging. Honge uske fans. But the point is, yeah, you have to be nice irrespective of your mood. Even if you are feeling really bad or you're upset or you're frustrated, why you have to be bad with people? You can be nice, and not just your fans, but with everyone. You should be nice with everyone irrespective of your mood. Yeah, if you're not feeling like talking to people, if you're feeling really upset, obviously you can take your time, but you don't have to be bad to people just because you are in a bad mood. I mean, you can at least work on it. So
नज़ाकत भरी मासूम सा चेहरा, सो नाइस, नज़ाकत तो मुझ में कूट कूट कर भरी है। ओके, सो नेक्स्ट आर दीज काइंड ऑफ मैसेजेस। सो ऐसे वाले मैसेजेस भी ना पहले पहले बहुत आते थे। आई डोंट अंडरस्टैंड ये मैसेजेस ये लोग टाइप करते हैं या फिर एक बार टाइप करके सबको कॉपी पेस्ट करते हैं या फिर कहीं से कॉपी पेस्ट करते हैं, मुझे नहीं पता। बट जो भी है कोई ऐसे तुम्हारे लिए स्पेशली टाइप नहीं करेगा। सो ऐसा मत समझना कि अगर तुम्हें किसी ने ये कॉमेंट किया तो तुम्हारे लिए, मैं भी नहीं समझती ये मेरे लिए नहीं है। ये लोग ने सिर्फ कॉपी पेस्ट करके सबको सेंड किया। आई डोंट नो वाई, क्या मतलब है, क्यों करते हो ऐसे मैसेज से, मुझे नहीं पता। मतलब इफ़ यू लाइक अ पिक्चर यू कैन सिंपली राइट ना कि यार नाइस पिक्चर, ब्यूटीफुल और समथिंग लाइक दैट। बट ऐसे मैसेजेस क्या लॉजिक है? अगर आपको पता है ना प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि क्या लॉजिक होता है ऐसे कमेंट्स का, बिकॉज आई रियली डोंट अंडरस्टैंड। नेक्स्ट इज आर यू अ कैमरा, बिकॉज एवरी टाइम आई सी यू आई स्माइल। व्हाट अ बोरिंग पिकअप लाइन। ये तो ऐसे बचपन में ये सब लाइंस यूज़ करते थे, बड़े हो गए ऐसी लाइंस कौन यूज़ करता है। नेक्स्ट इज यू आर मोस्ट ब्यूटिफुल गर्ल इन दिस अर्थ, दिस इज सो क्यूट, थैंक यू सो मच। रोमियो रवि, यूज़र नेम ऐसा है मतलब कुछ तो गड़बड़ है। आई लाइक योर लिपस्टिक स्टाइल, लिपस्टिक स्टाइल, बट मेरे सारे पिक्चर्स में तो नॉर्मली ऐसे ही लिपस्टिक होती है, ऐसा कुछ स्टाइल नहीं होता है लिपस्टिक स्टाइल। इट वॉज नॉट इवन लाइक समथिंग डिफरेंट, इट वॉज जस्ट अ नॉर्मल वे में मैंने लिपस्टिक लगाई थी वो पिक्चर में, मुझे अच्छे से याद है। एंड स्टिल लिपस्टिक स्टाइल, पता नहीं। ओके एनी वे थैंक यू। ओके नेक्स्ट इज अलवासे ब्यूटिफुल बेबी। अलवासे क्या होता है, वॉट इज ऑलवेज, ऑलवेज, ओके ओके, इट्स ऑलवेज ब्यूटिफुल बेबी, सच अ थिंग टू क्रैक अलवासे। आई वॉज लाइक ये क्या है। ओके नेक्स्ट बॉट्स अकाउंट वापस से आ गए। ये ऐसे टाइप के मैसेजेस होते हैं ना जो इंटरनेशनल होते हैं, इनका यूजर नेम भी अजीब सा होता है और ये लोग बड़ा बड़ा पैरा लिखते हैं सेम कॉपी पेस्ट वाला, ये बॉट्स होते हैं, फेक अकाउंट्स। बेसिकली यू शुड नॉट रिप्लाई टू देम एंड इग्नोर देम एंड नेवर एवर डीएम देम। ओके नेवर डीएम देम, कभी भी मत करो, इग्नोर करो। नेक्स्ट इज शीशे की नज़र लग ना जाए कहीं, ए फना अपना सदका उतारा करो। हाय कहाँ से लाते हो ऐसे लाइन्स, ऐसी लाइंस कभी अपनी वाइफ को या अपनी गर्लफ्रेंड को बोलिए कि बस रैंडमली इंस्टाग्राम पे कमेंट करते हो। अगर ऐसे कमेंट करते हो तो पता नहीं आपकी गर्लफ्रेंड होगी कि नहीं होगी, पता नहीं। बट स्टिल इवन इफ यू डोंट हैव, यू शुड नॉट रैंडमली से दीज लाइंस टू एवरीबडी, राइट? यू शुड कीप दीज स्पेशल थिंग्स फॉर योर स्पेशल पीपल, दैट्स व्हाट आई बिलीव इन। आई डोंट नो, आजकल कोई ऐसा करता नहीं है, वो बात अलग है, बट ठीक है। These are like special lines. You should save it. You should not use it for everyone. But it's okay. It was a compliment, Sambreen. Don't think so much about it. Not everybody is good like you. So it's okay. Next is dheere chal koi ghai. Okay, this is some rap song. Next is Miss Andheri, so nice. Oh, Miss Andheri, Miss Mumbai, Miss India, Miss Andheri, I'm Miss Andheri. बट मिस अंधेरी के बाद ये ऐसे दो इमोजी क्यों डाला है, गाय और गर्ल का? मिस अंधेरी तो मैं अकेले हुई ना, तो फिर गाय गर्ल का क्या मतलब? नेक्स्ट इज आपकी पोस्ट नाइस, तो एक ही साथ लिख देते ना, ऐसे अलग अलग कमेंट क्यों किया, मेरी एंगेजमेंट इंक्रीज करने के लिए? ओह दैट इज सो स्वीट, थैंक यू, ऐसा मैं नहीं बोलूँगी। आप एक ही साथ में कॉमेंट कर दो, ऐसे कॉमेंट से एंगेजमेंट इंक्रीज नहीं होती है, वन वर्ड कॉमेंट से नहीं होती है, और ऐसे वालों से तो और भी नहीं होती है। ओके नेक्स्ट ने प्रेस ऑन ऑफिशियल ने, बाप रे इतने सारे कोट्स कॉपी करके पेस्ट कर दिए कि मुझे कैप्शन के लिए कोट्स मुझे कॉपी पेस्ट करके मेरे कमेंट सेक्शन में डाले हैं कि मैं ये वाले कैप्शंस यूज़ करूँ अपने आगे वाले पिक्चर्स में। चलो एक पढ़ते हैं। यू आर कन्फाइंड ओनली बाय द वॉल्स यू बिल्ड फॉर योर सेल्फ। ओके सो ऑल दीज आर लाइक मोटिवेशनल कैप्शंस, पढ़ लो अगर किसी को पढ़ना हो तो, मैंने नहीं पढ़े। नहीं एक्चुअल में प्रॉब्लम पता है क्या है, जो ये कॉपी पेस्ट करके डालते हैं ना ये खुद भी फॉलो करते हैं, नहीं क्या पता, बट दूसरों को ये ज्ञान बहुत ज़्यादा दे देते हैं। नेक्स्ट इज स्टार्ट समथिंग न्यू, ट्राई टू मेक अ कॉकटेल। वाओ ये 2019 का मैसेज है, स्टार्ट समथिंग न्यू, अगर मुझे करना ही हो तो मैं कॉकटेल बनाऊँ, क्यों और कुछ नहीं, कॉकटेल। नेक्स्ट इज नाराज हो, ओके नाराज हो क्या, नाराज व्हाट द हेल, बट मैं क्यों नाराज़ होंगी, एक तो मैं आपको जानती नहीं, दूसरा मतलब मैंने ऐसा कुछ तो था है भी नहीं पिक्चर में या कुछ कि मैं नाराज़ होंगी, वो भी रैंडम लोगों से नाराज़,
क्यों, अगर मैं नाराज़ होती आप लोगों से तो मैं पिक्चर्स पोस्ट करना ही बंद कर देती, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ मैं नाराज़ हूँ, यू आर नॉट सब्सक्राइबिंग एंड यू आर नॉट इंक्रीजिंग माई सब्सक्राइबर्स, मैं नाराज़ हूँ। नेक्स्ट इज एनी वे किडिंग, नेक्स्ट इज ओ बाप रे इतने सारे इमोजीज, आई थिंक इसने जितने भी इमोजीज होते हैं ना सारे कॉपी पेस्ट कर दिए, किंग क्वीन दिस दिस ये क्या है, सारे इमोजीज डाल दिए एक साथ में, वो भी इतने बार, अगर डाल रहे हो सारे तो एक एक बार डालते, इतने सारे बार ठीक है कोई नहीं, गुस्से वाला भी डाला है बीच में। नेक्स्ट इज आई विश टू सी यू समडे बट यू आर ऑलरेडी सीइंग मी ऑन इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब, अच्छा यू टॉकिंग अबाउट लाइव, मे बी समडे यू नेवर नो। नेक्स्ट इज ओके आई विल ट्राई टू रीड दिस, सिफोनी जब्यब, आई डोंट नो आई कैन रीड इट लिटिल बिट बट मुझे मतलब नहीं पता, आई डोंट नो वॉट डज इट मीन्स, उसने ऐसा वाला इमोजी डाला है मतलब इट कुड बी समथिंग रिलेटेड टू स्टे स्ट्रांग, पता नहीं क्या पता, यू कैन नेवर गेस, हो सकता है कुछ गंदा लिख के उसने इमोजी अच्छा डाल दिया हो, क्या पता किसको पता, आई डोंट नो, सिफोनी ही हो दिख, पता नहीं, आई डोंट नो। ओके सो लास्ट कॉमेंट फॉर द डे इज जडोर और मे बी जे इज साइलेंट अडोर, वॉट डज इट मीन्स, लेट्स गूगल, गूगल इज ऑलवेज अ सेवियर। ओके सो इट मीन्स आई रियली लाइक, आई रियली लव्ड इट, आई अडोर इट, ओके दैट्स वॉट इट मीन्स, थैंक यू। सो गाइज दैट वॉज इट फॉर द वीडियो, आई होप यू ऑल इन्जॉयड वॉचिंग दिस वन एंड हैड फन, आई हैड सुपर फन रीडिंग दीज कॉमेंट्स, इसके अलावा भी बहुत सारे कॉमेंट्स थे अच्छे वाले नाइस वंस, बट देन आई वॉज लाइक इफ आई जस्ट पिक नाइस कॉमेंट्स तो मैं उस पर क्या रिएक्ट करूँगा, कुछ जस्ट से थैंक यू, सो आई हैड टू पिक ऐसे वाले कॉमेंट्स दैट आई कैन रिएक्ट टू इट एंड वी कैन जस्ट चिल आउट इन्जॉय एंड हैव फन। सो दैट वॉज इट, आई सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वन, इफ यू गाइज लाइक दिस वीडियो डू लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन टू वॉच माई वीडियोज एंड आई सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वन, बाय बाय, आई लव यू ऑल।